तो दोस्तों चाइना के अंदर 1 साल के अंदर 1 से 1.5 लाख टन जो है ड्रग्स इस्तेमाल होती हैं लाइवस्टॉक पोल्ट्री के अंदर। और 2030 तक ये फिगर जो है ये 12% तक इंक्रीज़ कर जाएगी। लेकिन उल्टा इसका नुकसान हो रहा है। वहाँ पे एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस बढ़ चुकी है। मुर्गियों के अंदर, भेड़ों बकरियों के अंदर, गायों भैंसों के अंदर जो है साल्मोनेला हो गया या फिर निमोनिया के केसेस वो एंटीबायोटिक से भी कंट्रोल नहीं हो रहे। वजह क्या बनी? एंटीबायोटिक का इंतहा का इस्तेमाल, और इतना ज़्यादा इस्तेमाल कि अब वो जो बैक्टीरिया हैं वो उनके नए स्ट्रेन आ गए हैं और वो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट हो चुके हैं। इससे एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस, दूध गोश्त के अंदर एंटीबायोटिक के रेजिड्यूज़, जिसकी वजह से हर कोई परेशान है। मकसद बात करने का ये है कि हम दुनिया सारी अब ऑर्गेनिक की तरफ आ रही है। उसी के अंदर हमारा अदरक, जिंजर आ जाता है। आज हम बात करेंगे, जो कि हमारी सीरीज़ चल रही है, कि हम ऑर्गेनिकली चीज़ों को इस्तेमाल करते हुए अपने जानवरों को, अपने परिंदों को कैसे सेहतमंद रख सकते हैं। इसका बग़ैर बीमारी आए पहले ट्रीटमेंट कैसे कर सकते हैं, या आने के बाद जो है इसका इलाज मुआवजा इन जो है मेडिसिनल प्लांट से कैसे कर सकते हैं। तो इनको एट्रोवेटनरी प्रैक्टिस कहते हैं, इनको न्यूट्रास्यूटिकल्स कहते हैं, इनको फाइटोबायोटिक्स कहते हैं। इनके अंदर अद्वियात जैसी ही खसूसियात होती हैं जो कि हज़ारों सालों से इस्तेमाल की जा रही हैं, लेकिन हमें इनके फ़वाइद जो हैं उनका पता ना होने की वजह से हम इनको इस्तेमाल में बहुत कम लाते हैं या लाते ही नहीं। तो एक्सपेरिमेंट पहले मैं शेयर करूँगा कि जो बछड़े होते हैं छोटे, उनके अंदर एक्सपेरिमेंट किया गया। उनको 19 जो है सीपी वाला वंडा, 4 किलो दूध सुबह शाम, और 1% उनमें अदरक जो है या सूंड कह लें, जो खुश्क अदरक होता है, उसका पाउडर इस्तेमाल किया गया। तो इनमें एक कंट्रोल ग्रुप था कि उनमें इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, दूसरे में इस्तेमाल किया जाएगा। जिनमें इस्तेमाल किया गया उसके अंदर क्या हुआ कि उनको मोशन कम लगे बनिस्बत उनके जिनके अंदर नहीं इस्तेमाल किया गया। दूसरा ये कि उनका बॉडी वेट एज़ कम्पेयर टू दूसरे ग्रुप से ज़्यादा था। तीसरा ये कि उनको जब वीनिंग करवाई गई, मतलब दूध छुड़वाया गया, तो उनको 3 दिन कंसेक्टिव जब वो 800 ग्राम वंडा खाना शुरू कर गए तो उनको जो है दूध छुड़ा दिया गया। तो दूध छुड़ाने का जो टाइम था उनके अंदर कम था, जिनको ये जो अदरक 1% इस्तेमाल किया गया। मतलब ये कि वो कम खुराक खा के भी अच्छा परफॉर्म कर रहे थे। अदरक के फ़ायदे इसलिए हैं क्योंकि आपको नज़र आ रहे हैं साथ इसके अंदर कौन कौन से अज्जा, केमिकल्स, बायोएक्टिव एलिमेंट्स होते हैं। विटामिन ए, B3, C, आयरन, कैल्शियम, टार्टेरिक एसिड, पॉलीफिनोल्स, जिंजीरोल। इसके बाद हमारे पास टर्पेन्स, पैराडोल, सेपोनिन, फ्लेवोनाइड्स, ये सारे केमिकल्स होते हैं इसके अंदर, जो मुख्तलिफ़ तरीक़ों के से काम करते हैं और ना सिर्फ बीमारियों को कंट्रोल करते हैं बल्कि बीमारी आने ही नहीं देते। तो ये तो एक मैं एक्सपेरिमेंट बता रहा था। इसी तरह मुर्गियों के अंदर उन्होंने मुख्तलिफ़ एक्सपेरिमेंट किए हैं जिससे उनके अंडों देने की सलाहियत बेहतर हुई है। इसी तरह फ्रीजियन के अंदर उन्होंने जो है 100 ग्राम तक खिलाकर अदरक, वहाँ से उन्होंने ये नतीजा निकाला कि उनके अंदर दूध की प्रोडक्शन ज़्यादा होगी। कैसे ज़्यादा हुई, यही हम बताने के लिए यहाँ पे हाज़िर हुए हैं आज। कैसे बीमारियाँ ठीक हुई, उनके पीछे रिसर्च बेस्ड स्टडी क्या थी, यही चीज़ हम आपको बताना चाहते हैं ताकि आप बिला झिझक इसको इस्तेमाल कर सकें। बात करें रिसर्च और एक्सपेरिमेंटल डाटा क्या कहता है कि इसके अंदर एक ख़ास केमिकल्स जो हैं उनकी वजह से सलाइवा की प्रोडक्शन जानवर में ज़्यादा हो जाती है, जिसकी वजह से जानवर जो है उसकी मैदे की पीएच जो है वो प्रॉपर मेंटेन होती है, जानवर खाता पीता ठीक है।
नंबर 2, दूध कैसे बढ़ाता है या उसके अंदर दूध की जो फ़ैट है उसका परसेंटेज कैसे इंक्रीज़ होता है। इससे जो है लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया उसकी ग्रोथ ज़्यादा होती है मैदे के अंदर, जिसकी वजह से एसीटेट प्रोडक्शन ज़्यादा होती है। एसीटेट जो है दूध और दूध के ऊपर फैट दोनों को बढ़ाने में कारआमद होता है। तो इस वजह से जो है दूध भी बढ़ता है और दूसरा इसमें जो ऊपर जो है फैट भी इंक्रीज़ होती है। एंटी वायरल इसका तरीक़ाकार ये है कि एंटीबॉडीज़ की प्रोडक्शन इसमें ज़्यादा हो जाती है जब हम देते हैं। तो उन्होंने मुख्तलिफ़ एनिमल्स पे एक्सपेरिमेंट करते हुए उनके ब्लड सैम्पलिंग की है, सीरम लेवल चेक किए हैं, तो उसमें एंटीबॉडीज़ का टाइटर ज़्यादा था। इसी तरह बात करें कि एंटी इन्फ्लेमेटरी है, जोड़ों की सोजिश हो जाती है, उसमें इस्तेमाल करें तो क्या फ़ायदा देता है। ये मुख्तलिफ़ जो एंटी इन्फ्लेमेटरी पाथवेज़ हैं उनको ब्लॉक कर देता है, उनकी डाउन स्ट्रीमिंग मतलब कि जैसे साइक्लोऑक्सीजनेसिस या प्रोस्टाग्लैंडिन बनने के पाथवेज़ हैं या न्यूट्रोफिल की प्रोडक्शन है, उसको ये रोक देता है। इसी तरह बाज़ दफ़ा हमने लोग इस्तेमाल करवाते हैं कि मैदे के मुख्तलिफ़ मसाइल हैं या गैस है या फारा है, तेज़ाबियत है, उसमें ये गैस्ट्रिक सिक्रेशंस को इन्हेंस करता है और एज अ कार्मिनेटिव काम करते हुए मैदे के मसाइल को हल करता है। इसी तरह मुर्गियों के अंदर ख़ास तौर पे फ्लू के अंदर या बलगम आ रही है उसके अंदर इसमें इसका बहुत अच्छा किरदार है। तो हिपाटिक सिस्टम में जिगर के मसाइल को ये बड़े अच्छे तरीके से जो है हैंडल करता है। गाय भैंस के अंदर जो बच्चादानी की सोजिश है या वो मैला नहीं फेंक रही, उसके अंदर ये बड़ा इफ़ेक्टिव काम करता है। तो ये तो थी चीज़ें कि वाई वी शुड यूज़ जिंजर, हमें अदरक क्यों इस्तेमाल करना चाहिए। अगली वीडियो में हम इसके प्रॉपर यूजेस पे बात करेंगे कि कैसे हम इसको गाय भैंस बकरियों में वायाबादी अफारा या वो पीछा मार रहा है बड़ी गायें या वो उनके जोड़ों की सोजिश है या वो मैला नहीं फेंक रही, तो उनमें हम कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, कितनी मिकदार यूज़ करेंगे। इसी तरह हमारे पास मुर्गियों के अंदर इसको इस्तेमाल लींबू शहद के साथ या फिर उनकी डिवर्मिंग करने के लिए सिरके के साथ या फिर उनके अंदर फ्लू के लिए इसको मुख्तलिफ़ काढ़ा बनाकर या फिर पाउडर की फॉर्म में या फिर इसको जो है सफूफ इसका कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। ख़ास तौर पे इसका जो है इस्तेमाल दूसरी जो हैं जड़ी बूटियां जैसे अजवाइन, दारचीनी या फिर कलवंजी और इन सारों के साथ मिक्स करके हम इसको कैसे यूज़ करवा सकते हैं। सौंफ के साथ इसको यूज़ करवाने से दूध बढ़ता है गाय भैंस में, उसको हम कितनी मिकदार में लेंगे, ये सारी चीज़ें हम अगली वीडियो के अंदर इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। तो इंसानों में भी इसका बड़ा इस्तेमाल है कि इसको एंटी डायबिटिक या फिर एंटी आप कह सकते हैं जो हार्ट अटैक के मसाइल होते हैं, क्योंकि ये कोलेस्ट्रॉल के लेवल को कंट्रोल करता है, शुगर के लेवल को कंट्रोल करता है। उसमें चाय बना के इस्तेमाल कर सकते हैं लीमू शहद डाल कर। तो ये सारी चीज़ें हम अगली वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। आज हमने इसको चेक किया कि हम एक्सपेरिमेंटली कि वाकई ये चीज़ है इसके अंदर कि ये हम ह्यूमन साइड पे या एनिमल्स में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आपने इस वीडियो के अंदर वो चीज़ें उम्मीद है वो पाई होंगी। तो अगली वीडियो के लिए जो हम इंशाल्लाह कल हम इस पे बनाएंगे, उसके लिए आप हमारे साथ कनेक्ट हो जाएं। जज़ाकल्लाहु खैर।